हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 20 अप्रैल 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया है, जो आप जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, 2.56 lakh fresh cases reported. India recorded 2,56,828 new COVID-19 cases as of 9:20 p.m. on Monday. As many as 1,757 deaths were also recorded on the day. So, last 24 hours में इंडिया ने 2,56,828 कोविड-19 केसेस रिपोर्ट की है। ड्यू टू टेस्टिंग कम हुई थी, कोरोना का टेस्टिंग बहुत ज्यादा कम हुआ था संडे के मुकाबले, तो उस वजह से केसेस भी कम रिकॉर्ड की गई। अगर ज्यादा टेस्टिंग की जाती तो और ज्यादा केसेस रिकॉर्ड होती। The figures do not include cases and death from Ladakh. The data is sourced from covid19india.org, an independent aggregator of daily COVID-19 figures. और इसमें लद्दाख का केसेस एंड डेथ इंक्लूड नहीं किया गया है, और ये डेटा covid19india.org की वेबसाइट से लिया गया है, जो आप जाके लाइव देख सकते हो। Maharashtra reported 58,924 infections on Monday, followed by Uttar Pradesh with 28,211 and Delhi with 23,686 new cases. Next, vaccine for all above 18 from May 1st, states can buy directly. Amid a virulent second wave of COVID-19 in India, the center on Monday allowed vaccination against the infection for all persons above the age of 18 years from May 1st. So 18 साल की उम्र के ऊपर जितने भी लोग हैं, जितने भी पर्सन्स हैं, सबको वैक्सीन दी जाएगी। फिलहाल 45 इयर्स के ऊपर थी, अभी 18 इयर्स के ऊपर हो चुका है, क्योंकि देखा जा रहा है कि 35 30s के जो पर्सन्स है, लोग हैं, उनको भी बहुत ज्यादा कोविड हो रही है। सो 18 इयर्स के अबव वैक्सीनेशन चालू करने का ऑर्डर दे दिया गया है May 1st से। However, questions remain on whether enough stocks of vaccine will be available to cater to the accelerated demand. लेकिन क्वेश्चन वही है कि क्या इनफ वैक्सीन है, क्या इतना स्टॉक है वैक्सीन का जो ये डिमांड जो बढ़ रहा है वैक्सीनेशन का, क्या उसे फुलफिल कर पाएगा। और अभी जो 18 इयर्स के ऊपर कर दिया गया है, क्या इतना वैक्सीन है इंडिया के पास जो अब 18 इयर्स के ऊपर के जो लोग हैं उनको भी वैक्सीन दिया जाएगा। When the year began, the government plan was to inoculate 30 crores, or about third of the adult population by August. तो by अगस्त जब ये ईयर स्टार्ट हुआ था, तब गवर्नमेंट का प्लान था बाय अगस्त तक 30 करोड़ अडल्ट को वैक्सीन दी जाएगी। लेकिन फिलहाल देखा जा रहा है एज ऑफ मंडे सिर्फ और सिर्फ 8% को 1 डोज वैक्सीन मिला है, सिर्फ 1 डोज, एंड 1% व फुल्ली इंक्लूडेड। सो 30 करोड़ में से सिर्फ 1% अब तक फुली इनोक्यूलेटेड हुआ है। जहां पे 30 करोड़ बाय अगस्त होने का बात था, वहां पर सिर्फ और सिर्फ 1% ही फुलफिल किया गया है। सो ये प्लान फेल होती ही नजर आ रही है। लेकिन फिलहाल देखा जा रहा है कि वैक्सीन कहाँ से लाया जाए, वैक्सीन का स्टॉक खत्म हो रहा है। और एक और चीज सेंटर ने अलाउ कर दिया है कि स्टेट्स अब डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर्स से वैक्सीन खरीद सकते हैं, सेंटर के ऊपर डिपेंड नहीं करते हुए। वो लोग डायरेक्टली खरीद सकते हैं और डायरेक्टली वैक्सीनेशन स्टार्ट कर सकते हैं। Next, Delhi imposes lockdown. The Delhi government announced a 6-day lockdown from 10 p.m. on Monday to stem what it termed a sharp surge in COVID-19 cases, which has stretched the national capital's health infrastructure to its limits. So Delhi ने भी अनाउंस कर दिया कि दिल्ली गवर्नमेंट ने कहा कि 6-day लॉकडाउन होगा दिल्ली में। वहां पे केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रही है, महाराष्ट्र के बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद दिल्ली ही आ रही है, दिल्ली 3rd नंबर में आ रही है। तो उसकी वजह से दिल्ली गवर्नमेंट ने वहां पे 6-day लॉकडाउन कर दिया गया है। महाराष्ट्र में ऑलरेडी नाइट कर्फ्यू एंड कुछ कुछ जगह पे लॉकडाउन चल रही है। सिर्फ उत्तर प्रदेश ही है जहां पे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कहा कि हमें लॉकडाउन नहीं करना। अब क्यों नहीं करना ये वही जानते हैं, लेकिन फिलहाल इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि लॉकडाउन करने के लिए, लेकिन उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने उस हाईकोर्ट के ऑर्डर को नाराज कर दिया और कहा कि हम लोग लॉकडाउन नहीं करेंगे। नेक्स्ट, EU Council approves conclusions on Indo-Pacific strategy. The Council of the European Union on Monday approved conclusion on the European Union strategy for cooperation in the Indo-Pacific to reinforce its strategic focus, presence and action
with the aim to contribute to regional stability, security, prosperity, and sustainable development at a time of rising challenges and tension in the region. So यूरोपियन काउंसिल ने मंडे को अप्रूव किया कि यूरोपियन यूनियन की स्ट्रैटेजी जो है वो इंडो पैसिफिक रीजन में कोऑपरेट करने के लिए इंडिया के साथ उन्होंने कोऑपरेशन किया यूरोपियन यूनियन ने, ताकि वो लोग का जो फोकस है स्ट्रेटेजिक प्लान है, प्रेजेंस है, एक्शन है, इन सब को और भी ज्यादा मजबूत किया जाए और उनका एम जो है रीजनल स्टेबिलिटी में कंट्रीब्यूट करने का, मतलब जो रीजन है इंडो पैसिफिक रीजन है वहां पर ये हर चीज जैसे स्टेबल रहे, कुछ ऊपर नीचे ना हो, सिक्योरिटी टाइट रहे, प्रॉस्पेरिटी ठीक रहे और सस्टेनेबल डेवलपमेंट होती रहे। इन सब में यूरोपियन यूनियन ने कहा कि वो लोग कंट्रीब्यूट करेंगे ये एम के लिए। और इस वक्त जो कि बहुत ही चैलेंजिंग वक्त है, यहाँ पे बहुत ज्यादा चैलेंज बढ़ रही है, रीजन में टेंशन भी बढ़ रही है चाइनीज की वजह से, और नॉर्मली देखा जाए तो कोविड-19 का जो प्रॉब्लम है, इतनी सारी चैलेंजेस है, टेंशंस है, इसके बावजूद ये एम में दोनों ने मिलकर ये रिइंफोर्स करने का फैसला किया है कि और भी ज्यादा मजबूत करेंगे, कोऑपरेट करेंगे। सो ये देखा जा रहा है कि ईयू काउंसिल एक तरफ से अप्रूव कर रही है कि हम लोग इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी को और भी ज्यादा मजबूत कर सकते हैं इस वक्त में भी। The EU will work together in order to mitigate the economic and human effects of the COVID-19 pandemic and work towards ensuring an inclusive and sustainable socio-economy recovery. So, EU इंडिया के साथ मिलकर वर्क करेंगे, जो इकोनॉमिक है और ह्यूमन इफेक्ट है ये दोनों को ठीक करने के लिए, जो कोविड-19 की वजह से खराब हो चुका था, ये दोनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगी, जो सस्टेनेबल सोशियो इकोनॉमी जो गिर चुका था उसे फिर से रिकवर करेगी। नेक्स्ट, Navy seizes narcotics worth 3,000 crore rupees in Arabian Sea. The Navy on Monday seized over 300 kg of narcotics, estimated to cost 3,000 crore rupees in the international market, from a fishing vessel in the Arabian Sea. So, Indian Navy ने मंडे को अरेबियन सी से 300 kg नार्कोटिक्स बरामद की। वहां पे एक फिशिंग वेसल थी, फिशिंग शिप थी, उसको उन लोगों ने पकड़ा, उसमें से 300 kg ऑफ नार्कोटिक्स, जिसका इंटरनेशनल मार्केट वैल्यू है 3,000 करोड़ रुपीस। इतने पैसे वाली नार्कोटिक्स को उन्होंने कब्जे में ली। The boat with its crew have been escorted to the nearest port of Kochi in Kerala for further investigation. So ये बोट को कोची केरला तक ले गई ताकि आगे इन्वेस्टिगेशन की जाए कि ये ड्रग सप्लाई, ये जो नार्कोटिक सप्लाई हो रही है ये कहाँ से की जा रही है और इंडिया में ये नार्कोटिक्स कहाँ से एंटर हो रही है, क्योंकि ये ड्रग डीलिंग का एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है इंडिया में, जिसे पकड़ने के लिए स्पेशल सैटेलाइट्स भी प्लान की गई है, जो सैटेलाइट स्पेस में भेजी जाएगी ये सब शिप वेसल्स को पकड़ने के लिए। फिलहाल एक पकड़ी गई और 3,000 करोड़ रुपीस की नार्कोटिक्स बरामद की गई। नेक्स्ट, IAF chief to flag off Rafale jets during France visit. The chief of the air staff, Air Chief Marshal RKS Bhadoria, who left on 5-day visit in France on Monday, will flag off the next batch of Rafale fighter jets to India, according to defense source. तो डिफेंस सोर्स के आधार पर देखा जा रहा है कि एयर चीफ मार्शल आरकेएस भदौरिया जो फ्रांस में 5-day विजिट करने के लिए गए थे, वो रफाले फाइटर जेट्स की जो नेक्स्ट बैच है उसको वहां से इंडिया में ले आएंगे। द विजिट ऑल्सो कम्स फ्यू वीक्स आफ्टर 3-part investigative series by French media outlet Mediapart revealed, based on French anti-corruption agency audit, how French aircraft manufacturer Dassault Aviation had paid €1 million to an Indian company owned by a middleman Sushin Gupta in connection with the Rafale deal. So, ये जो रफाले डील है, ये रफाले डील एक मिडिलमैन की तरफ से की गई है, और एक डिफेंस का डील एक मिडिलमैन कैसे कर सकता है, उसको कैसे डसॉल्ट एविएशन जो फ्रेंच एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर है, उन्होंने उनको €1 million पे कर दिया। किस लिए पे किया, ये कैसा स्कैम है ये भी नहीं पता, लेकिन फिर भी ये रफाले फाइटर जेट की डील जो है वो जारी है, वहां से फाइटर जेट को लाया जा रहा है और गवर्नमेंट एज ऑलवेज चुप है, they're saying nothing about it. So why a middleman is dealing with a defense deal? Defense की डील को एक मिडिलमैन क्यों डील कर रही है? Next, Vande Bharat becomes one of the top civilian evacuations.
The Vande Bharat mission, which started repatriating Indians stranded abroad due to COVID-19 and the resultant lockdown since May 7 last, has turned out to be one of the largest evacuations of civilians by a country. So, वंदे भारत मिशन जो स्टार्ट किया गया था, बाहर में जो इंडियंस फंसे हुए थे कोविड-19 की वजह से या लॉकडाउन की वजह से, उनको वहां से वापस इंडिया में लाने के लिए ये मिशन स्टार्ट किया गया था और देखा जा रहा है कि ये वन ऑफ द लार्जेस्ट इवैक्यूएशन मिशन हुआ है पूरे वर्ल्ड में. इन द मिडल ऑफ फेज 10, द वंदे भारत मिशन हैज सरपास्ड द लार्ज स्केल एयरलिफ्ट of 110,000 people in 1990 at the onset of Gulf War. So, गल्फ वॉर के ऑनसेट में जो एयरलिफ्ट किया गया था 110,000 पीपल जो वहां से इंडिया में लाए गए थे वापस 1990 में, उससे भी ज्यादा लोगों को लाया गया है इस बार वंदे भारत मिशन में. Till now, Air India Group has operated 11,523 inbound flights to carry 18,19,734 passengers and outbound flight 11,520 outbound flights to with 13,68,457 passengers. So 18 lakh पैसेंजर्स को लाया गया और 13 लाख पैसेंजर्स को सेंड किया गया. तो वंदे भारत मिशन देखा जा रहा है कि कोविड-19 के दौरान बहुत ज्यादा पैसेंजर्स को बाहर से इंडिया में लाया गया. तो दिस में बी वन ऑफ द रीजन कि इंडिया में इतनी ज्यादा कोविड केसेस बढ़ रहे हैं. और ये भी देखा जाए तो ये एक बहुत ही बड़ा इवैक्यूएशन था जो एक सिविलियंस बाय कंट्री, एक कंट्री ने अपने सिविलियंस को लाया इन वापस अपने कंट्री में. एक बहुत बड़ा मिशन था, बहुत ही बड़ा इवैक्यूएशन था. नेक्स्ट, about 52% adults not clear on defense against cybercrime. About 52% of adults admitted that they do not know how to protect themselves from cybercrime, according to the survey conducted by online security solutions provider Norton LifeLock. So Norton LifeLock एक security solutions है ऑनलाइन. उन्होंने ये प्रोवाइड किया कि उन्होंने एक सर्वे किया था जिससे देखा जा रहा है कि 52% एडल्ट्स को ये नहीं पता कि वो लोग खुद को कैसे प्रोटेक्ट करें साइबर क्राइम से. जब साइबर क्राइम होता है उनके साथ तो वो कैसे प्रोटेक्ट करेंगे खुद को, उनको ये नहीं पता. द रिपोर्ट ऑल्सो सेड 59% ऑफ द अडल्ट्स इन इंडिया हैड बिकम विक्टिम ऑफ द साइबर क्राइम इन पास्ट 12 मंथ. पास्ट 12 मंथ में साइबर क्राइम के विक्टिम हुए 59% ऑफ अडल्ट्स इन इंडिया. अराउंड हाफ 52% say they do not know how to protect themselves from cybercrime, and even more 68% say it is difficult for them to determine if the information they see online is from credible source. So 52% को ये नहीं पता कि वो लोग खुद को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे और 68% पीपल को ये नहीं पता कि वो जो ऑनलाइन में इंफॉर्मेशन देख रहे हैं क्या वो ठीक सोर्स से आ रही है, क्या वो फेक है या रियल है, ओरिजिनल सोर्स से आ रही है. वो उनको ये नहीं पता कि वो ओरिजिनल है कि फेक है. तो इस वजह से इंडिया में एडल्ट्स के ऊपर साइबर क्राइम हो रही है वो बहुत ज्यादा बढ़ रही है. नेक्स्ट, NASA's Mars helicopter makes first flight on another planet. NASA successfully flew its tiny helicopter Ingenuity on Mars early on Monday. The first powered flight on another planet and a feat a top engineer called our Wright brothers moment. So NASA की जो परसेवरेंस रोवर थी उसमें एक इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर भी था जिसे जो कहा गया था कि वहां पे वो फ्लू करेगी और अर्ली मंडे को वो फ्लू की, टाइनी हेलीकॉप्टर फ्लू की. और एक इंजीनियर ने कहा कि ये उनका एक राइट ब्रदर्स मोमेंट था बिकॉज राइट ब्रदर्स आर दोज हु फर्स्ट फ्लू प्लेन इन अर्थ में पहला प्लेन राइट ब्रदर्स ने फ्लू किया था और ये मार्स में पहला हेलीकॉप्टर नासा ने फ्लू किया और ये राइट ब्रदर्स मोमेंट था उनके लिए. At 3:34 a.m. Eastern Time, the 1.8 kg rotorcraft lifted off, hovered 10 feet above the Martian surface, then came back to rest after 39.1 seconds. So, 3:34 a.m. में 1.8 kg का जो रोटरक्राफ्ट है, जो हेलीकॉप्टर है इंजेन्यूटी का 1.8 kg का छोटा सा है, वो 10 फीट मार्शियन सरफेस के ऊपर हवर किया, घूमा और 39 सेकेंड्स के बाद वो नीचे आ गया रेस्ट के लिए. डेटा और इमेजेस नासा में भेजा गया जो कि 278 किलोमीटर अवे था मार्स से, अर्थ में भेजा गया और वो सब पिक्चर्स को प्रोसेस करने में 3 घंटे लगे.
3 घंटे के बाद वो पिक्चर्स को वो लोग देख पाए, जो मार्स के जो हेलीकॉप्टर, इंजन हेलीकॉप्टर उसने खींचा, उससे 3 आवर्स लगा प्रोसेस करने में। नेक्स्ट, Iran nuclear talks enter drafting stage. High-level talks in Vienna aimed at bringing the US back into the 2015 nuclear deal with Iran are moving ahead, with experts working on drafting proposals this week, but the solution remains far away. तो रशिया के डेलीगेट ने कहा कि जो ईरान और अमेरिका के बीच में जो न्यूक्लियर डील है वो एक्सपर्ट्स लोग काम कर रहे हैं उसे वापस से पावर में लाने के लिए, न्यूक्लियर डील को फिर से एक्टिव करने के लिए, लेकिन जो सोल्यूशन है वो अभी भी ठीक नहीं है, सोल्यूशन ठीक नहीं है, क्योंकि यूएस चाहती है कि वो इकोनॉमिक इंसेंटिव्स लेंगे जो सैंक्शन से उसे हटाने के बाद, लेकिन ईरान इसके ऊपर ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे रही है, वो अपना न्यूक्लियर को बढ़ाने में ही बिजी है। द यूएस यूनिलैटरली लेफ्ट द अग्रीमेंट which promises Iran economic incentives in return of curbs on its nuclear program, which was imposed in 2018 under then President Donald Trump. डोनाल्ड ट्रम्प के अंडर में जो इम्पोज किया था न्यूक्लियर डील, जो सैंक्शंस इम्पोज किया गया था, उसे हटाने के लिए यूएस ने कहा था कि हम लोग ईरान का जो इकोनॉमिक इंसेंटिव्स है वो लेंगे, उसके बाद ही हम लोग वो सैंक्शंस को हटाएंगे। फिलहाल यूएस ने वो अग्रीमेंट से पीछे हट गए कि पहले हमें ये डील को कंप्लीट करना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग न्यूक्लियर डील की जो सैंक्शन है उसको रिमूव करेंगे। In response, Iran has steadily been violating the restrictions set by the deal. लेकिन रिस्पॉन्स में ईरान ने जो डील है उसका जो रेस्ट्रिक्शंस है उसको वायलेट करना स्टार्ट कर दिया, और जो यूरेनियम है उसको और भी ज्यादा एनरिचमेंट करने का पॉलिसी स्टार्ट किया है कि यूरेनियम का जो लिमिट है, प्यूरिटी करने का या एनरिच करने का जो लिमिट है, वो लिमिट से ज्यादा उसको एनरिच किया जा रहा है और प्यूरिटी किया जा रहा है और बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बनाया जा रहा है। सो ये एक डील का उल्लंघन किया जा रहा है ईरान की तरफ से, और यूएस भी इसमें और कुछ नहीं कह पा रही है। यूएस ने कहा कि जब तक ये नहीं रोका जाएगा तब तक हम लोग ये डील में आगे नहीं बढ़ेंगे। नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 20 अप्रैल का इंपॉर्टेंट डे है चाइनीज लैंग्वेज डे। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेज कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, आवर ग्रेटेस्ट वीकनेस लाइज इन गिविंग अप। The most certain way to succeed is always to try just one more time. हम हमेशा जब हार मान जाते हैं वही हमारा सबसे ज्यादा वीकनेस होता है। अगर हम कुछ चीजों में फेल हो गए तो हम हार मान जाते हैं कि यार हमसे ये नहीं हो रहा, लेकिन हम लोग कभी उससे सेकेंड ट्राई नहीं देते। अगर हम वो उसमें सेकेंड ट्राई देंगे तो हमारी जो गलती है हम उसे सुधार पाएंगे, और सुधारने के बाद हम सक्सेसफुल बन पाएंगे। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग ऐसा नहीं करते। अगर हमसे कुछ चीज नहीं होता है तो हम उसे वहीं छोड़ देते हैं, हम उसे दोबारा ट्राई नहीं करते, ये सोचते कि यार इतना टाइम वेस्ट हुआ, फिर से टाइम वेस्ट होगा, लेकिन कभी हम लोग ट्राई नहीं करते। और यही एक रीजन होता है, यही हमारा एक वीकनेस है जिसके वजह से हम लोग हमेशा हार जाते हैं। सो जब भी फेलियर हो, जब भी कोई चीज में हम लोग फेल करें, उसमें एक और ट्राई बनता है, एक और ट्राई करना पड़ता है, और ट्राई करके जो गलती हम लोगों ने प्रीवियसली की वो गलती को सुधारेंगे, वो गलती नहीं करेंगे, और फिर जाके हम लोग सक्सेसफुल बनेंगे, सक्सेस को अचीव करेंगे, तब जाके वो काम हमारा सही होगा। तो फेलियर हमें सिखाती है, हमें हराती नहीं, सिखाती है। सो फेलियर से सीखेंगे और उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।